बाबा तो मुँह देखी सुंदरी अदे सब खाऊ अदे का ब्राह्मण अदे हाड़ी अदे तुम हाड़ीटी से कहूँ मिछ कथा हाड़ी हाड़ी गोटा ब्राह्मण कहीं मत बाहर कर देखुन से कौन से गाधेब ए चा गाधु कर गाधु कर पोचोड़ा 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 से खाऊनु अरे खाऊनु पदार्थ धिंता धिंता हाँ धिंता से गाधे पड़ो मो गाधेनी के दिन है पोचोड़ा देखी देखी धिंता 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 ए धिंता अच्छा पापा सहित गाधु कलुनी कालिया हो गलानी मो पुआ चा गाधु कर कुल कुल पेटर किछि नहीं कौन खाइले खाए हाँ हौ चलो गाधु कर कहीं कि जे नहीं खाओ बसी पड़ बसी पड़ बसी पड़ बसी खा अरे सी कौन हो माड गांडी के दीपर दियो बाड़ी न ट्यूशन ट्यूशन गले अतरी माने बाड़ी बुली सेति पे एते उद्धत होइछ सेति पे एते उद्धत होइछ मु कहबी मुहटा को छाड़ दे के गोड़ा हाथ बाड़ी फटे दिया दिलु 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 ट्यूशन में स्कूल में सब टका ले फाइन नेबे बिली अदे ए सेटो आसे दुनिया रे किछ होइनी सेति पे तो उद्धत होइछ मिछु गोची हां हां चल बाबा गाधु करबा पचार बाजरे हां जाउची आखि ओपल ओहो ओहो ना मारियो ए बोलो के नाही तो गांडी फटाइबी कहले का गोपा कहले का गोपा तो गांडी फटाइबी जानी छु हां देलु देखिलु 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 कुटुकुटु देलु ए कोन हां हां बोलो बोलो कदे से की देबी बोलुनी हां एया सिखुचु ना भलो तो किसी शिखे पार न खराब जिनस शिखा चुआ से चुआ खाइब चुआ कौच बा चुआ चूड़ा तो बाटर बसुनी चुआ देना आंब खाई आंब आंब गचरे आंब होइछि हला आइला आंब आंब देखि देखि आइला सी सुनले बोले सी सेटु आनी देले हेले टोडी हाँ हौ एमती पुक दी चार थर नहीं जीवा एमती पशु रही था मु एमती पुक दी चार थर नहीं जीवा नहीं गले नुआ से तांगो आंब तागर आंब आंब कहि देले से दी चारटा दे देबे हमर आंब कलेक्शन सफल हो
कुदी के सब तो घाटे सब घाटे से खट्टा रखेनि हाँ हाउ तापर माँ को पिंपुटी कामुड़े माँ कहे आउ। सो हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज है संडे संडे एक्चुअली आज किसी स्पेशल हबार नाला किंतु सकाल सकाल कौटू गड़िया कौटी माछ धराला तो पंडा जाइए माछ नहीं आसले से भी बोंग केवल कारण मुझे कहली ना खाइबिनी किंतु तापर है कि आसला मो अजा शशुर एमती प्लान थिला कि पंडा बोंग आम डालमा रुटी आम खाईदेबू स्वामी स्त्री आ बोंग पखाड़ भात को माछ भजा एमती किसी प्लानिंग थिला किंतु अजा शशुर आसले आ कहले कि आइंस हम एक्चुअली रिजन है कि माने मुझे पूरा खोलिकी तो कहीपरि किंतु माने मो मलस्वर घरे अजा शशुर घरे आइंस ए होनी से अजा शशुर बहुत दिन है आइंस खाई ना तो से रही पारे कहले आज ये आइंस कर आज मुझे खाइबी तो समस्त कहले माछ माछ तापर पुणी बो कहले नाई चिकेन तो चिकेन आसब केवल अजा शशुर नुह दी ननद मैंने भी आसबे से भी खाइबे तो आज बहुत गुटे प्लानिंग करथिली कि नहीं घर सफा करी एटा करी सेटा करी अळू झाड़ी बहुत किसी जिनस थिला किंतु कहीं लगुनि मुझे आज किसी करी बोली आड़े पंडा रुटी डालमा हम आड़े चिकेन हम माछ भी भजा हम कारण आसी थुआई बहुत जिनस बाकी अच्छे तो मो अमृतंडा काटी देती बों को तो बो एबे आसिक रड़ चार कि आस खाइबू ना मुझे सब खाईदेवी तो जीवा अमृतंडा खाइबा आ पंडा बो मो पुओ जाइछन्ती माउसी घर को माछ नहीं जाइछन्ती आ से चिकेन भी नहीं आसबे बो ये बांदर भाई बसिक अमृतंडा तक खाई दे आपको क्या दे था माउसी घर दे था मुझे गोटे भंडा लुचेक रखी बोलिक आज तक भंडा खाइबा मिलूँ मीठा लब आम भंडा पूरा नंगा मीठा पूरा आम कदली भी मीठा आम भंडा भी मीठा आमर सब मीठा आम भी मीठा कुकुर को तो ये आम बालिया माछ लुण हलदी गोल रेडी गोटे बालिया ना बालिया आठी बो आमर पवन खाऊँ क्षीर वाला को वेट करी फैन जोरसोर लगी मुझे पवन खाईदेवी आसीगले बोपल ए बो जो कि गोला कर गोला देख मोटा मोता कर गला आई बोलू छुकी जाइलो खरारे छुकी जाइलो मो धन मोता छुकी जाइए ना मुझे नेबिनी ना मुझे पानी पी दिए जा पानी पी दिए देख जा खाइया डायरी मत कहबनी तुम नाती आईने नहीं आस मुझे कौन करी एठी सब फ्लाट हो पड़ती भगवान ये तो खाइबिनी जम्मा खाइबिनी काई खाउछ नाही म त खाइबिनी काई खाउछ जे तो जाने पो खाइबो परा खाइबिनी कोन हां पोरे मोर खाइबो पोरे त मोरे ना हम बस ए बड दियो जंग को भोकल न जंग ने चिकन थोड़ा बड़ी से टिक सीधा आसो ए पदार्थ लकड़ तमे कोन केतळ खाइबो हम खाइबो खाइ लेबी से अलना आइची ना चलिबो अलना ले भाउजो को पू दबा ये मो बालिया माछ भजा आ खाइब पुआ है ना पंडा को रुटी डालमा समस्त खाई पत्र सफा कर गले एबे मु खाइबी
ए तुम काकुटी देवी दोनों ये रहा मो चिकेन तरकारी जहाँ अध तसलार ऊपर को खाली हो सारा तो लास्ट को मत ये ही बसैया पड़ा कारण से कड़े जमा भी जगह हो नाला कषा भी तो ये बसैकी पानी ढालदेली मु भी खाईदेली आउ ये पूरा जगह मत परिष्कार करार अच्छी गोटा गोटी कर धोबार अच्छी आउ जहाँ बड़का तरकारी अच्छी रखिबार भी अच्छी हालत पूरा फुल टाइट खाଇବା ପିଇବା ସରିଗଲା ମୁଁ ବି ଖାଇଦେଲି ମୋତେ ବହୁତ ଜୋର ଭୋକ ଲାଗୁଥିଲା ମୁଁ ସକାଳୁ କିଛି ଖାଇନଥିଲି ଯାହା ଅମୃତଭଣ୍ଡା ଟିକେ ଖାଇଥିଲି ଆଉ ଧୁଆଧୁଇ ବି କରିଦେଲି ପିଛୁଳା ପିଛୁଳି କରି ସବୁ ଥୋଇଦେଲି ମାନେ ତୁଚ୍ଛା ତୁଚ୍ଛ କରିକି ଯାହା ବି ତରକାରୀ ପତ୍ର ଯାହା ବି ଥିଲା ମୋ ପୁଅ ନାନୀମାନଙ୍କ ମୁଣ୍ଡ ଖାଉଛି ବୋଉଙ୍କ ରୁମ୍ର ଫ୍ୟାନ୍ଟା ଖରାପ ହେଇଗଲା ଟେବୁଲ୍ ଫ୍ୟାନ୍ ବି ସେଇଠି ଲାଗିଛି ଆମ ରୁମ୍ରେ ବହୁତ ଗରମ କେମିତି ଶୋଇବି ମୋତେ ଜଣାବ ନାହିଁ ମୋତେ ବହୁତ ଗରମ ହେଉଛି ଆଉ ବହୁତ ନିଦ ଲାଗୁଛି ହାଲିଆ ଲାଗୁଛି ଆଜି ଛୁଟି ଥିଲା ମାନେ ଆଜି ରବିବାର मत लगे कि नहीं आज सब घर परिष्कार परिच्छन्न जहाँ भी जो जमी भी कम अच्छे सबकि करदेवी किंतु ना कि भी है मुझे कर ब्लॉग कंटिन्यू कर मो देह मुंड खाली झाँझुँ होगला खर गरम को बस जाऊँ शोबी आउ हेनी आउ जमा हेनी मत भाई क्षमा करूँ मुझे शोबी आपण मैंने भी जातु खरा गरम हो शोई पड़तु बस वीडियो को ये एंड कर आज ब्लॉग रे जानची मु भलसे किसी देखे पारनी किसी कर पारनी ना रेसिपी शेयर कर पाली हाँ से जिनस तो कौन आउ शेयर करी से भी तरतर करा पड़ा मत आउ कि भल लगे तो बस आज भी बाय जानतु शोई पड़तु खाई पीकी भल रुहतु आउ प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करने भूलें बेल आइकन प्रेस कर ऑल करने प्लीज़ प्लीज़ दया करूँ एति करूँ कमेंट करी कहे कि केमती लगिला वीडियो एबे मु जाउची बाय।